ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਦੋਸਤੋ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਡਾ ਸਭ ਦਾ ਆਪਣੇ YouTube ਚੈਨਲ ਤੇ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਸਵਾਗਤ ਕਰਦਾ ਹਾਂ। ਦੋਸਤੋ, ਅਸੀਂ ਅੱਜ ਦੀ ਇਸ ਵੀਡੀਓ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸਿਸਟੈਂਟ ਲਾਈਨਮੈਨ ALM ਦੀ ਰਿਕਰੂਟਮੈਂਟ ਦਾ ਜੋ ਨੋਟੀਫਿਕੇਸ਼ਨ PSPCL ਵੱਲੋਂ ਕੱਢਿਆ ਗਿਆ ਸੀ, ਜਿਸ ਦੇ ਵਿੱਚ 1690 ਅਸਾਮੀਆਂ ਦਾ ਨੋਟੀਫਿਕੇਸ਼ਨ ਹੈ ਔਰ ਜਿਸ ਦੀ ਔਨਲਾਈਨ ਰਜਿਸਟ੍ਰੇਸ਼ਨ ਜੋ ਹੈਗੀ 31 ਜੁਲਾਈ ਤੋਂ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਣੀ ਹੈ, ਤਾਂ ਉਸ ਦੇ ਸੰਬੰਧ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਅਸਿਸਟੈਂਟ ਲਾਈਨਮੈਨ ਦਾ ਜੋ ਐਗਜ਼ਾਮ ਕੰਡਕਟ ਕਰਵਾਇਆ ਜਾਣਾ ਹੈ, ਉਸ ਦੇ ਨਾਲ ਰਿਲੇਟਡ ਅਸੀਂ ਮੋਸਟ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਇਲੈਕਟ੍ਰੀਕਲ ਸਿੰਬਲ ਡਿਸਕਸ ਕਰਨ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਤੋ ਵੀਡੀਓ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਨ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ, ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਇਸ ਚੈਨਲ 'ਤੇ ਨਵੇਂ ਹੋ, ਅਜੇ ਤੱਕ ਚੈਨਲ ਨੂੰ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ, ਤਾਂ ਪਲੀਜ਼ ਪਹਿਲਾਂ ਚੈਨਲ ਨੂੰ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰੋ ਅਤੇ ਇਸ ਦੇ ਨਾਲ ਬੈੱਲ ਆਈਕਨ ਨੂੰ ਪ੍ਰੈਸ ਕਰੋ ਤਾਂ ਕਿ ਹਰ ਇਨਫੋਰਮੇਟਿਵ ਵੀਡੀਓ ਦਾ ਨੋਟੀਫਿਕੇਸ਼ਨ ਤੁਹਾਡੇ ਤੱਕ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਪਹੁੰਚ ਸਕੇ। ਅਗਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵੀਡੀਓ ਅੱਛੀ ਲੱਗੇ, ਵੀਡੀਓ ਨੂੰ ਲਾਈਕ ਔਰ ਸ਼ੇਅਰ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰਨਾ। ਤੋ ਇਸ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਅਸੀਂ ਜੋ ਮੋਸਟ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਇਲੈਕਟ੍ਰੀਕਲ ਸਿੰਬਲ ਹੈ ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਡਿਸਕਸ ਕਰਾਂਗੇ, ਅਤੇ ਇਸ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਅਸੀਂ ਚੱਲਦੇ ਹਾਂ ਇਲੈਕਟ੍ਰੀਕਲ ਸਿੰਬਲ 'ਤੇ। ਤੋ ਇਹ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਜੀ, ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਜੋ ਸਿੰਬਲ ਹੈ ਜਿਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੇਨ ਫਿਊਜ਼ ਬੋਰਡ ਵਿਦਆਊਟ ਸਵਿਚਿਸ ਲਾਈਟਿੰਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਸਿੰਬਲ ਯੂਜ਼ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਇਹ ਤੁਸੀਂ ਬਾਕਸ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਸੈਕਿੰਡ ਹੈ ਮੇਨ ਫਿਊਜ਼ ਬੋਰਡ ਵਿਦ ਸਵਿਚਿਸ, ਜੋ ਲਾਈਟਿੰਗ ਦੇ ਸਵਿਚਿਸ ਹੈ ਉਸਦਾ ਜੋ ਸਿੰਬਲ ਹੈ ਅਸੀਂ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਯੂਜ਼ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਨੈਕਸਟ ਹੈ ਡਿਸਟ੍ਰੀਬਿਊਸ਼ਨ ਫਿਊਜ਼ ਬੋਰਡ ਵਿਦਆਊਟ ਸਵਿਚਿਸ ਜਾਂ ਲਾਈਟਿੰਗ, ਉਸਦਾ ਸਿੰਬਲ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸ਼ੋਅ ਕਰਾਂਗੇ, ਡਿਸਟ੍ਰੀਬਿਊਸ਼ਨ ਫਿਊਜ਼ ਬੋਰਡ ਵਿਦ ਸਵਿਚਿਸ ਲਾਈਟਿੰਗ ਦੇ ਲਈ ਅਸੀਂ ਜੋ ਯੂਜ਼ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਉਸਦਾ ਸਿੰਬਲ ਇਹ ਹੈ। ਨੈਕਸਟ ਹੈ ਮੇਨ ਫਿਊਜ਼ ਬੋਰਡ ਵਿਦਆਊਟ ਸਵਿਚਿਸ ਪਾਵਰ, ਜੋ ਅਸੀਂ ਪਾਵਰ ਹੈਵੀ ਵਾਸਤੇ ਯੂਜ਼ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਪਾਵਰ ਵਾਸਤੇ ਯੂਜ਼ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਉਸਦਾ ਸਿੰਬਲ ਇਹ ਇਸ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ। ਨੈਕਸਟ ਹੈ ਮੇਨ ਫਿਊਜ਼ ਬੋਰਡ ਵਿਦ ਸਵਿਚਿਸ ਔਰ ਇਹ ਆ ਜਾਏਗਾ ਪਾਵਰ। ਤੋ ਇਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਿਰਫ ਸੇਮ ਹੈ ਜਿਵੇਂ ਤੁਸੀਂ ਪਹਿਲਾਂ ਸਵਿਚਿਸ ਦਾ ਕੀਤਾ, ਤੋ ਸਿੰਗਲ ਹੈ, ਔਰ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਪਾਵਰ ਦਾ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ ਤਾਂ ਇਹਨੂੰ ਅਸੀਂ ਡਬਲ ਲਾਈਨ ਕਰ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਹੈ ਡਿਸਟ੍ਰੀਬਿਊਸ਼ਨ ਫਿਊਜ਼ ਬੋਰਡ ਵਿਦਆਊਟ ਸਵਿਚ ਪਾਵਰ, ਤੋ ਇਸ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਸਿੰਬਲ ਹੈ। ਨੈਕਸਟ ਹੈ ਡਿਸਟ੍ਰੀਬਿਊਸ਼ਨ ਫਿਊਜ਼ ਬੋਰਡ ਵਿਦ ਸਵਿਚਿਸ ਔਰ ਪਾਵਰ, ਇਸਦਾ ਸਿੰਬਲ ਇਹ ਹੈ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਹੈ ਬ੍ਰੇਕ ਕੰਟੈਕਟ ਡਿਲੇਡ ਓਪਰੇਸ਼ਨ, ਇਸਦਾ ਸਿੰਬਲ ਤੁਸੀਂ ਇਸ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਦਿਖ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਅਸੀਂ ਇਸ ਵੀਡੀਓ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਿੰਬਲ ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਅਸੀਂ ਇਸਦੇ ਜੋ ਮੇਨ ਮੇਨ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਸਿੰਬਲ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਡਿਸਕਸ ਕਰਾਂਗੇ। ਨੈਕਸਟ ਹੈ ਮੇਕ ਕੰਟੈਕਟ, ਇਸਦਾ ਸਿੰਬਲ ਜਾਂ ਤੁਸੀਂ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਡਰਾ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ ਜਾਂ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਡਰਾ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਮੇਕ ਕੰਟੈਕਟ। ਬ੍ਰੇਕਿੰਗ ਕੰਟੈਕਟ ਫਾਰ ਜਨਰਲ ਸਿੰਬਲ, ਇਸਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਦਿਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਸਕਰੀਨ 'ਤੇ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਹੈ ਚੇਂਜ ਓਵਰ ਕੰਟੈਕਟ, ਇਹ ਸਾਹਮਣੇ ਦਿਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਤੁਸੀਂ। ਟੂ ਵੇ ਕੰਟੈਕਟ ਵਿਦ ਨਿਊਟਰਲ ਪੋਜੀਸ਼ਨ, ਟੂ ਵੇ ਕੰਟੈਕਟ ਵਿਦ ਨਿਊਟਰਲ ਪੋਜੀਸ਼ਨ। ਨੈਕਸਟ ਹੈ ਕੰਟੈਕਟਰ ਨੋਰਮਲੀ ਓਪਨ, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਹੈ ਕੰਟਰੈਕਟਰ ਨੋਰਮਲੀ ਕਲੋਜ਼ਡ, ਇਹ ਨਾਰਮਲੀ ਓਪਨ ਹੈ, ਇਹ ਵਾਲਾ ਕਲੋਜ਼ਡ ਹੈ। ਨੈਕਸਟ ਹੈ ਵੈਰੀ ਵੈਰੀ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਸਰਕਟ ਬ੍ਰੇਕਰ ਹੈ ਜੀ, ਸਰਕਟ ਬ੍ਰੇਕਰ ਇਸ ਦਾ ਸਿੰਬਲ ਤੁਸੀਂ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਔਰ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸ਼ੋਅ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਸਰਕਟ ਬ੍ਰੇਕਰ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਹੈ ਆਈਸੋਲੇਟਰ ਐਂਡ ਆਈਸੋਲੇਟਿੰਗ ਫਿਊਜ਼ ਸਵਿਚ, ਇਸ ਦਾ ਸਿੰਬਲ ਇਹ ਆਏਗਾ। ਲਾਈਟਿੰਗ ਅਰੈਸਟਰ ਵੈਰੀ ਵੈਰੀ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਸਿੰਬਲ ਹੈ ਜੀ, ਲਾਈਟਿੰਗ ਅਰੈਸਟਰ ਇਸ ਦਾ ਸਿੰਬਲ ਹੈ। ਨੈਕਸਟ ਕੁਸ਼ਚਨ ਹੈ ਮੇਕ ਕੰਟੈਕਟ ਡਿਲੇਡ ਓਪਰੇਸ਼ਨ, ਇਸ ਦਾ ਸਿੰਬਲ ਇਸ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਤੁਸੀਂ ਸਕਰੀਨ 'ਤੇ ਦਿਖ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਨੈਕਸਟ ਹੈ ਜੀ ਜਨਰਲ ਵਾਇਰਿੰਗ, ਵਾਇਰਿੰਗ ਔਨ ਵਾਲ ਸਰਫੇਸ, ਇਸ ਦਾ ਸਿੰਬਲ ਇਸ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਹੈ। ਵਾਇਰਿੰਗ ਬਿਲੋ ਦਾ ਸਰਫੇਸ, ਕੰਸੀਲਡ ਵਾਇਰਿੰਗ, ਇਸ ਦਾ ਸਿੰਬਲ ਇਸ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਹੈ। ਸਰਫੇਸ ਕੰਡਿਊਟ ਵਾਇਰਿੰਗ, ਇਸ ਦਾ ਸਿੰਬਲ। ਨੈਕਸਟ ਹੈ ਕੰਸੀਲਡ ਕੰਡਿਊਟ ਵਾਇਰਿੰਗ, ਤੋ ਇਸ ਦਾ ਸਿੰਬਲ ਤੁਸੀਂ ਦਿਖ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਹੈ ਵਾਇਰਿੰਗ ਗੋਇੰਗ ਅਪਵਰਡ, ਉਸਦਾ ਸਿੰਬਲ ਅਪਵਰਡ ਨੂੰ ਸ਼ੋਅ ਕਰਾਂਗੇ। ਵਾਇਰਿੰਗ ਗੋਇੰਗ ਡਾਊਨਵਰਡ, ਇਸ ਦਾ ਸਿੰਬਲ। ਨੈਕਸਟ ਹੈ ਵਾਇਰਿੰਗ ਪਾਸਿੰਗ ਵਰਟੀਕਲੀ,
एट द रूम। उस तो बाद है सिंगल पोल स्विच, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है जी, सिंगल पोल स्विच। उस तो बाद आ गया टू पोल स्विच, सिंबल इस दे सामने। उस तो बाद आ गया जी थ्री पोल स्विच। नेक्स्ट आ गया सिंगल पोल पुल स्विच। उस तो बाद मल्टी पोजीशन स्विच, ये भी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। उस तो बाद आ गया जी थोड़े को टू वे स्विच, इंटरमीडिएट स्विच, पीरियड लिमिटिंग स्विच। नेक्स्ट आ गया टाइम स्विच, पेंडेंट स्विच इज द सिंबल इस सामने है। उस तो बाद ये भी सिंबल काफ़ी इंपॉर्टेंट है, पुश बटन और बेल पुश इज द सिंबल है। लूमिनस पुश बटन इज द सिंबल इसके सामने है। नेक्स्ट है रिस्ट्रिक्टेड एक्सेस पुश बटन। उस तो बाद है सॉकेट आउटलेट, अगर सॉकेट 5 एम्पीयर दी है तो इसका सिंबल है, तुसी स्क्रीन पे दिख सकते हो। नेक्स्ट है सॉकेट 15 एम्पीयर्स। उस तो बाद है सॉकेट आउटलेट 5 एम्पीयर विद स्विच, स्विच के नाल इसका सिंबल ये आ जाएगा। नेक्स्ट है सॉकेट आउटलेट 15 एम्पीयर विद स्विचिज। उस तो बाद है इंटरलॉकिंग स्विच एंड सॉकेट आउटलेट 5 एम्पीयर, तो इसका सिंबल इसके सामने। तो नेक्स्ट है जी लैंप और लैंप आउटलेट। उस तो बाद है ग्रुप ऑफ 3 लैंप्स ऑफ 60 वाट, लैंप ऑन वॉल ब्रैकेट और लाइट ब्रैकेट वास्ते सिंबल इस दा ये है। लैंप माउंटेड ऑन द सीलिंग, सीलिंग दे विच इस दा सिंबल ये आ जाएगा जी। काउंटर वेट लैंप, चेन लैंप फिक्चर। नेक्स्ट है वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है जी एमरजेंसी लैंप जिसका सिंबल है। उस तो बाद है पैनिक लैंप, वर्क हेड फिटिंग। उस तो बाद सिंबल है जी प्रोजेक्टर, स्पॉटलाइट, फ्लड लाइट, फ्लड लाइट, फ्लोरोसेंट लैंप, ग्रुप ऑफ 3 फ्लोरोसेंट लैंप ऑफ 40 वाट, इलेक्ट्रिकल अप्लाइसेंस, जनरल इलेक्ट्रिकल अप्लाइसेंस का सिंबल। उस तो बाद हीटर का सिंबल जो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, स्टोरेज टाइप ऑफ इलेक्ट्रिकल वाटर हीटर, बेल द सिंबल वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, बजर ये भी सिंबल बहुत ही इंपॉर्टेंट है, सायरन। नेक्स्ट है जी हूटर या हॉर्न, इंडिकेटर का सिंबल, एनर्जी मीटर वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, मेन स्विच लाइटिंग दे लई। उस तो बाद आ गया मेन स्विच पावर दे लई, कार्ट्रिज फ्यूज, रीवायरेबल फ्यूज बहुत इंपॉर्टेंट है, रीवायरेबल फ्यूज का सिंबल है। उस तो बाद चौक ऑफ फ्लोरोसेंट ट्यूब। उस तो बाद बैटरी का सिंबल वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। उस तो बाद है इंस्ट्रूमेंट ट्रांसफार्मर, सिंगल फेस। उस तो बाद आ गया जी न्यूट्रल लिंक। नेक्स्ट आ गया सीलिंग फैन। उस तो बाद आ गया जी ब्रैकेट फैन, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, एग्जास्ट फैन का सिंबल, फैन रेगुलेटर। नेक्स्ट है एरियल, लाउड स्पीकर, रेडियो आउटलेट, एम्पलीफाइंग इक्विपमेंट, टेलीविजन सेट इज द सिंबल है। नेक्स्ट सिंबल है जी फायर अलार्म,
मैनुअली ऑपरेटेड फायर अलार्म का सिंबल, ऑटोमेटिक फायर डिटेक्टर स्विच, बेल कनेक्टेड टू फायर अलार्म स्विच, फायर इंडिकेटर का जो सिंबल है, अर्थ पॉइंट का सिंबल है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, डीसी करंट, डायरेक्ट करंट का सिंबल, अल्टरनेटिंग करंट का सिंबल, डीसी एंड एसी करंट। नेक्स्ट है थ्री फेज एसी विद वन सर्किट एंड वन वोल्टेज सर्किट, थ्री फेज एसी विद टू सर्किट एंड थ्री वोल्टेज सर्किट। उस तो बाद नेक्स्ट वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है परमानेंट मैग्नेट, रेशियोमीटर और क्वेशेंट मीटर इज द सिंबल है जी, परमानेंट मैग्नेट द सिंबल। नेक्स्ट है परमानेंट मैग्नेट मूविंग कॉइल इंस्ट्रूमेंट, उस तो बाद है इलेक्ट्रोस्टेटिक इंस्ट्रूमेंट, वाइब्रेटिंग रीड इंस्ट्रूमेंट। नेक्स्ट है इंसुलेटेड थर्मल कपल, मूविंग कॉइल इंस्ट्रूमेंट विद इंसुलेटेड थर्मल कन्वर्टर इनकॉर्पोरेटेड इन द इंस्ट्रूमेंट, रेक्टिफायर द सिंबल वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है रेक्टिफायर, मूविंग कॉइल इंस्ट्रूमेंट विद रेक्टिफायर। नेक्स्ट है शंट रजिस्टर, नेक्स्ट आ गया सीरीज रजिस्टर, रजिस्टेंस वेरिएबल इन स्टेप्स, वेरिएबल मूविंग रजिस्टेंस इन स्टेप्स, रजिस्टेंस कंटिन्यूसली वेरिएबल, टेम्परेचर डिपेंडेंट रजिस्टेंस रजिस्टर, सीरीज इंडक्टर। नेक्स्ट आ गया जी सीरीज इम्पीडेंस, इलेक्ट्रोस्टेटिक स्क्रीनिंग, मैग्नेटिक स्क्रीनिंग, एस्टेटिक इंस्ट्रूमेंट, जीरो एडजस्टर, रेफर टू सेपरेट डॉक्यूमेंट, इंडिकेटिंग इंस्ट्रूमेंट, जर्नल सिंबल इंडिकेटिंग इंस्ट्रूमेंट। उस तो बाद इंस्ट्रूमेंट विद पॉइंटर इंडिकेटर इज द सिंबल इसके सामने है, इंडिकेटिंग इंस्ट्रूमेंट विद डिजिटल इंडिकेशन उस द सिंबल, वोल्ट मीटर द सिंबल। उस तो बाद आ गया जी एम मीटर, नेक्स्ट आ गया वॉट मीटर, उस तो बाद आ गया जी मल्टी मीटर, उस तो बाद आ गया नील इंडिकेटर फॉर एसी। उस तो बाद नेक्स्ट आ गया वॉर मीटर, पावर फैक्टर मीटर, फेस मीटर, फ्रीक्वेंसी मीटर, करंट डायरेक्शन इंडिकेटर, ओम मीटर इज द सिंबल। उस तो बाद है सिंक्रोस्कोप द सिंबल है जी, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है सिंक्रोस्कोप, वेव मीटर, ऑसिलोस्कोप, डबल वोल्ट मीटर, डिफरेंट वोल्ट मीटर। उस बाद वेरी वेरी इंपॉर्टेंट गलवेनोमीटर, सेलिनिटी मीटर, थर्मोपायरोमीटर, और उस तो बाद आ गया जी टैकोमीटर। उस बाद नेक्स्ट सिंबल है जी वाइंडिंग, कम्यूटेटिक और कंपनसेटिंग वाइंडिंग, सीरीज वाइंडिंग, शंट वाइंडिंग या तुसी कह सकते हो सेपरेटिंग वाइंडिंग, ब्रश ऑन स्लिप रिंग, ब्रश ऑन कम्यूटेटर, रोटेटिंग मशीन जिस दे विच आ गया जनरेटर, ये आ गया जी मोटर दा सिंबल, मशीन कैपेबल ऑफ यूज ऑफ जनरेटर मोटर। नेक्स्ट सिंबल है मकैनिकली कपल्ड मशीन, डीसी मशीन, डायरेक्ट करंट, जनरेटर, जनरल सिंबल।
डीसी मोटर का जो जनरल सिंबल है, उस तो बाद है टू वायर परमानेंट मैगनेट जनरेटर, उस तो बाद है अल्टरनेटिंग मशीन जिस दे विच आ जाएगा साढ़े कोल एसी जनरेटर जनरल सिंबल, एसी मोटर जनरल सिंबल, अल्टरनेटिंग कम्यूटेटर मशीन जिस दे विच आ जाएगा एसी सीरीज मोटर सिंगल फेस इस दा सिंबल है, रिपल्शन मोटर सिंगल फेस। नेक्स्ट है एसी सीरीज मोटर सिंगल फेस। नेक्स्ट है एसी सीरीज मोटर थ्री फेस। उस तो बाद आ गया साढ़े को जी ट्रांसफार्मर, ट्रांसफार्मर विद सेपरेट वाइंडिंग, ट्रांसफार्मर विद थ्री सेपरेट वाइंडिंग, ऑटो ट्रांसफार्मर दा सिंबल, ट्रांसफार्मर विद टू और थ्री वाइंडिंग जिस दे विच है सिंगल फेस ट्रांसफार्मर विद टू सेपरेटिंग वाइंडिंग, उस तो बाद है थ्री फेस ट्रांसफार्मर विद टू सेपरेट वाइंडिंग इसका सिंबल ए है जी। उस तो बाद थ्री फेस बैंक ऑफ सिंगल फेस ट्रांसफार्मर विद टू सेपरेट वाइंडिंग कनेक्टेड स्टार डेल्टा कनेक्शन, उस तो बाद है थ्री फेस ट्रांसफार्मर विद टू सेपरेट वाइंडिंग जिन्हों से कहने हैं स्टार या जिग जैग, उस तो बाद है थ्री फेस ट्रांसफार्मर विद टू सेपरेट वाइंडिंग डेल्टा कनेक्शन दे विच, थ्री फेस ट्रांसफार्मर विद थ्री सेपरेटिंग वाइंडिंग स्टार स्टार कनेक्शन दे विच। उस तो बाद आ गया थोड़े कोल सिंगल फेस आटो ट्रांसफार्मर दा सिंबल, थ्री फेस आटो ट्रांसफार्मर, उस तो बाद सिंगल फेस आटो ट्रांसफार्मर विद कंटीन्यूअस वोल्टेज रेगुलेशन, उस तो बाद है ट्रांसफार्मर विद टैपिंग एंड एडजस्टेबल ट्रांसफार्मर जिस दे विच थ्री फेस ट्रांसफार्मर विद फोर टैपिंग। नेक्स्ट है सिंगल फेस ट्रांसफार्मर विद ऑफ वोल्टेज टैप चेंजर, उस तो बाद है थ्री फेस ट्रांसफार्मर विद ऑन लेड टैप चेंजर, उस तो बाद है सिंगल फेस ट्रांसफार्मर विद कंटीन्यूअस वोल्टेज रेगुलेशन, उस तो बाद है इंडक्शन रेगुलेटर जिस दे विच आ जाएगा सिंगल फेस इंडक्शन रेगुलेटर, थ्री फेस इंडक्शन रेगुलेटर। उस तो बाद सिंबल आ गया जी पीएनपीएन ट्रांजिस्टर जो तुसी स्क्रीन पे देख सकते हो, पीएनपी ट्रांजिस्टर एनपीएन ट्रांजिस्टर विद कलेक्टर कनेक्टेड टू इनवेल्व, उस तो बाद है एनपीएन ट्रांजिस्टर विद ट्रांसवर्स वाइस्ड वेस, उस तो बाद आ गया पीएनपी ट्रांजिस्टर, उस तो बाद है पीएनपी ट्रांजिस्टर विद ओमिक कनेक्शन टू इंट्रिंसिक रीजन। नेक्स्ट है पीएनपी ट्रांजिस्टर विद ओमिक कनेक्शन टू द इंट्रिंसिक रीजन इज द सिंबल इसके सामने है। नेक्स्ट है यूनी जंक्शन ट्रांजिस्टर विद एन टाइप बेस इज द सिंबल। तो ये सारे जो इंपोर्टेंट सिंबल है असी डिस्कस किए हैं। अगर थोड़ी वीडियो अच्छी लगे वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करना, अगर तुम इस चैनल पर नवे हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना। धन्यवाद, जय हिंद।